So, Aditya, we are ready. You can switch on your camera. We have today Aditya Kumar Chaudhary with us. He recently got All India Rank 1 in CM2, which is from IEI, obviously, which is considered to be one of the most difficult papers to crack from IEI. So, it's a really very, very big thing getting All India Rank 1 in this paper. Apart from that, he has also done BSc in economics from University of Calcutta, and he has always been a very hardworking and a very intelligent student. So today he will be discussing with us tips and strategies how we can improve our CM2 and in general all the exams, but mainly he will be talking about CM2 today. So Aditya, you can first start off by giving a brief introduction to yourself, and then you can start off by telling us about the tips and strategies. Thank you, Lee, for a warm welcome. So my name is Aditya Chaudhary, and I am a graduate from Bhawanipur Education Society College. I have done my graduation in BSc Economics, and till now I have cleared five papers. And with that, I have certification for seven soft skills as well, and nothing else as such. I'm not working right now. I'll just focusing on completing my further papers. Okay, so Aditya, can you like explain us what all things that you did for your CM2? Because as it is, clearing CM2 is a little tricky. And apart from that, you got an All India Rank 1. So you can just give us idea, because at your time it was purely written examine, or like it's a, I think it was a written examination which you gave, or was No, it ma'am. online? It was online. It was a typing examination. Right. So it was typing, but it was not MCQ. But now from IEI, we are having MCQ. But if we not only talk about IEI, but also IFOA, it is a written exam, like it's a typing examination wherein we have to type everything. From IEI point of view, it will be MCQ paper A. Paper B will be same, like how it has been conducted so far. So describe, like tell us about paper A and paper B both. How many months you took to complete the syllabus? What was your plan? How did you revise everything, like A to Z? And also keeping one thing in mind, Aditya, that in like 10 days we have CM2 September examination also. So what they should do in coming 10 days, and IEA exam is in November. So what they should do, everything you just cover from A to Z. So I started my preparation in January mid, I guess around 15th or 16th. I started my preparation, and my exam was in May. So firstly, what I did was I started the paper from the easier chapters. So for CM2, runoff triangle is a very easy chapter. So I started from there. And what CM2 is, ma'am, that CM2 is basically very conceptual paper in comparison to others' paper. So in CM2, you basically need to concentrate on your concepts. For example, that the derivative portion, it is very conceptual. And if you get the concept, you will be able to solve any question. क्योंकि वो बहुत ज्यादा इजी होता है. डेरिवेटिव्स पोर्शन में ना तुम्हारे लिए डिफिकल्ट बस ब्लैक स्कोल्स वाला पार्ट होगा. रेस्ट एवरीथिंग इज वेरी सिंपल. बस तुम लोगों ना बस फॉर्मूलाज बहुत अच्छे से आने चाहिए. बिकॉज IEI में हम लोग ओपन बुक नहीं है, तो यू हैड हाँ टू मेमोराइज एवरी थिंग. बट IFO में इट इज ओपन बुक काइंड ऑफ, तो काफी फॉर्मूला स्टूडेंट्स आर नॉट लर्निंग. सो वो भी है. प्लस कैन यू टेल अस एकदम अपना अच्छे से रिविजन स्ट्रैटेजी कि तुमने लास्ट 10 days में क्या किया फॉर IFO स्टूडेंट्स? मैम, रिवीजन स्ट्रेटजी ऐसे बेसिकली मैम सबसे इम्पोर्टेंट तो पास्ट पेपर था. बिकॉज मैंने पास्ट पेपर लास्ट के 10 days में मैंने अराउंड 2019 से पास्ट पेपर सॉल्व किए थे. तो वो अराउंड शायद 10 to 12 पेपर था. वो बहुत ज़्यादा क्रूशियल था क्योंकि 70% ऑफ द पेपर मैम पास्ट पेपर से ही आया था. कुछ नया नहीं था. थोड़े बहुत क्वेश्चंस नए थे बट वो तुम फॉर्मूला सेम नहीं यूज हो रहे थे. बस थोड़े से नंबर्स अलग हो सकते हैं. हल्का सा ट्रिकी था बस. बट पास्ट पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है. फिर दूसरा हमारे लिए जो बुकलेट है
रिविजन नोट है वो अच्छे से सॉल्व करो, वो अराउंड 2 से 3 बार सॉल्व कर लो, वो बहुत बेनिफिशियल रहेगा। फिर एक्स असाइनमेंट और वाई असाइनमेंट करो। रेस्ट मैम लास्ट के 10 डेज में आपको खाली 5 पेपर्स कर लो और तुम अपने नोट्स अच्छे से बनाओ, क्योंकि लास्ट टाइम बस नोट्स को गो थ्रू कर लोगे ना तो वो बहुत होगा। हाँ, एंड पेपर बी के लिए क्या किया? मैम पेपर भी CM2 के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि पेपर भी ना मैम CM2 ऐसा कुछ डिफिकल्ट नहीं है, इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आते थे तो CM2 का पेपर भी बहुत ज्यादा स्कोरिंग है, और उसमें मोस्टली क्वेश्चन तुमको जैसे क्रेडिट रिस्क के मिलते हैं, फिर टर्म स्ट्रक्चर के मिलते हैं, तो एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, तो पेपर भी तुम ज्यादा प्रैक्टिस करो, क्योंकि उसमें जो स्कोर होगा वो तुम्हारा ओवरऑल परसेंटेज बढ़ाएगा पास होने का। अच्छा, और ठीक है, पेपर बी का रिवीजन कैसे करा था? लाइक लास्ट 10 डेज में व्हाट डिड यू डू फॉर पेपर बी? मैम पेपर बी का तो एक तो असाइनमेंट सॉल्व किया था, क्योंकि पेपर बी में हमारे को ना मतलब 5 पीयर्स के ज्यादा क्वेश्चंस मिलते नहीं है, तो मैंने तो बेसिकली एक्स असाइनमेंट ज्यादातर सॉल्व किया था और जो मटेरियल प्रोवाइड किया था उसका क्वेश्चन सॉल्व किया, और 5 ईयर मैंने 2021 तक का किया था। अप्रैल 19 से लेके, मतलब तुमने सारे 5 पेपर्स नहीं किए थे क्या? मैंने मैम एक 2019 का मैंने बस छोड़ा था, क्योंकि वो मेरे से हो नहीं रहा था, थोड़ा सा टाइम भी कम हो गया था, तो 2019 का मैंने स्किप किया था। बट ऑब्वियसली वी नीड टू रिवाइज, लाइक वी नीड टू डू ऑल द रिवाइज तो पेपर्स मैं करना ही अप्रैल. करना है, मतलब छोड़ना कुछ नहीं है, मेरे पास तो टाइम कंस्ट्रेंट था तो मैंने छोड़ दिया, पर छोड़ना नहीं है, सारे हाँ, तो अप्रैल 19 से लेके अभी तक सारे पेपर्स करने हैं. पेपर। पास्ट पेपर्स यू आर फोकसिंग, पेपर ए एंड पेपर बी में दोनों में यू आर फोकसिंग ऑन पास्ट पेपर्स, एंड व्हाट यू आर सेइंग इज 70% ऑफ द पेपर सेम आता है. 30% इज ऑब्वियसली हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस, व्हिच इज आपको खुद के कॉन्सेप्ट्स, अगर आपके स्ट्रांग है तो आप उसको बिल्ड कर सकते हो. ऑलराइट, कैन यू लाइक टॉपिक वाइज कैन यू इलैबोरेट कि कौन सा टॉपिक डिफिकल्ट लगा एंड हाउ यू मैनेज टू कोप विद दैट? टॉपिक मैम डिफिकल्ट, मैम पहले तो डेरिवेटिव्स वाला पोर्शन लगा था, 4 चैप्टर है और ब्लैक सोल्स भी, इसमें 5 चैप्टर है टोटल, तो इसमें मैम कोपअप करने के लिए जो मैंने किया ना कि मैं फॉर्मूलाज थोड़े से मतलब डिराइव करके पढ़ो, जैसे तुम लोग फॉर्मूलाज मिला अगर आप उसको डायरेक्ट रट लोगे ना तो कभी ना कभी भूल जाओगे, आप मतलब थोड़ा सा इंडेक्स कर लो कि वो फॉर्मूला कैसे आया है, वो कैसे इम्प्लाई हो रहा है और उसमें वो यूज कैसे हो रहा है, तो वो आपके माइंड में बैठ जाएगा कि ये फॉर्मूला ऐसे यूज हो रहा है, तो वो चीज भूलोगे नहीं। जैसे ब्लैक होल्स का फॉर्मूला जनरली स्टूडेंट्स भूल जाते हैं, और जैसे ऑफसेट प्राइसिंग का, पुट प्राइसिंग का, तो राइट, उसमें क्या है ना, सो उसमें मैम क्या है ना, जैसे ऑप्शन प्राइसिंग का जो अपने को फॉर्मूला दिया हुआ है उसमें हमने को शेयर प्राइस है, और तो मतलब इसको ऐसे तोड़ दो ना कि दो आपको ऑप्शन मिलते हैं, जैसे दो आउटपुट मिलेंगे, एक तो आपका शेयर प्राइस हो सकता है और एक आपका स्ट्राइक प्राइस हो सकता है, तो शेयर प्राइस मिलने का प्रोबेबिलिटी शेयर प्राइस से मल्टीप्लाई होगा, और माइनस तुम्हारा प्रेजेंट वैल्यू ऑफ स्ट्राइक प्राइस का वैल्यू और उसका प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई होगा, तो ये दोनों का डिफरेंस तुम्हारा ऑप्शन प्राइसिंग, ये कॉल ऑप्शन का प्राइस हो गया, तो अगर आप इसको ऐसे समझोगे तो वो आप फॉर्मूला भूलोगे नहीं। राइट. सो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग अप्रोच है विच आई ऑल्सो फॉलो एवरी इन एवरी पेपर. अपार्ट फ्रॉम दिस, व्हाट कैन यू से अबाउट द थ्योरी पोर्शंस? जैसे अभी तो सिलेबस से हमारे EMH एंड थ्योरी पोर्शंस कुछ कुछ हट गए हैं, बट अपार्ट फ्रॉम दैट एज वेल, वी बिहेवियरल फाइनेंस भी उतना नहीं है, पहले था. बट अपार्ट फ्रॉम दैट, जो भी बेसिक थ्योरी है इन CM2, हाउ टू कोप अप विद दैट? मैम बेसिक थ्योरी जैसे अब हमारे स्टार्टिंग चैप्टर में था EMS था, एक तो एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस था, Yes, that is there. That is still there. और Log normal फिर distribution and I think behavioral finance. These are the two topics which are not there anymore. But yes, theory वाले portions को कैसे deal किया? क्योंकि commenting काफी आता है. IFO में तो काफी commenting आता है. IIM में comparatively थोड़ा कम आता है. But still, how did you cope up with that? मैम कमेंटिंग के लिए ना बेसिकली मैं मैथ पढ़ता था, आप मैथ देखोगे ना मैथ का समरी बहुत यूजफुल है, मैथ में जो चैप्टर खत्म हुआ जो समरीज दिया हुआ है बहुत ज्यादा यूजफुल है, उसमें आपको मतलब जॉट डाउन करके पॉइंट्स दिए हुए वो अगर आप मगअप करोगे तो बहुत बेनिफिशियल रहेगा। जैसे क्रेडिट रिस्क से ना मैम बहुत ज्यादा कमेंटिंग आता है कि आपको डिजायरेबल मॉडल क्या होगा, फिर आप कौन सा मॉडल बेटर होता है, तो उससे कमेंटिंग बहुत आता है, उससे डायरेक्ट थ्योरी क्वेश्चन भी आ जाते हैं 5 से 6 मार्क्स के, तो वो चैप्टर थ्योरी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। EMH से आपको एक प्रॉपर डिस्क्राइब का क्वेश्चन आता है कि कौन
तीनों आपको हाइपोथेसिस जो है तीनों वीक फॉर्म सेमी वीक और स्ट्रॉन्ग फॉर्म डिराइव करना होता है, या फिर आपको एक सिनेरियो दे दिया जाता है जिसमें आपको बताना है कौन सा वीक है, कौन सा सेमी स्ट्रॉन्ग है और कौन सा स्ट्रॉन्ग है। और तुम लोग को और बेसिकली चैप्टर 6, 7 और 8 जो था मेरे हिसाब से वो सीएपीएम का था, तो वो सीएपीएम से भी एक कमेंटिंग का पार्ट आता है, मोस्टली इसी के अराउंड आएगा थ्योरी पार्ट। तो मैट स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है। करेक्ट. सो मैट गो थ्रू करना, आई थिंक दैट आंसर्स दीक्षित योर क्वेश्चन. कि रिसेंटली CM2 में क्वेश्चन सॉल्विंग से ज्यादा, लाइक न्यूमेरिकल्स से ज्यादा कॉन्सेप्चुअल थ्योरेटिकल साइड ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा आ रहे हैं एंड कैलकुलेशन टाइप कम आ रहे हैं. दिस इज ट्रू फॉर नॉट ओनली CM2 बट CS2 एज वेल. एंड आई फील समहाउ लिटिल बिट इन CS1, बट CM2 CS2 में दोनों चीजें है. तो इस पे कैसे फोकस किया आदित्य, लाइक फोकसिंग मोर ऑन कॉन्सेप्चुअल पार्ट, थ्योरी पार्ट रादर देन सॉल्विंग. सो क्वेश्चन लाइक न्यूमेरिकल सॉल्विंग थोड़ा इजी हो जाता है, बट कॉन्सेप्चुअल एंड थ्योरी थोड़ा डिफिकल्ट हो जाते हैं. हाउ टू डील विद दैट? ऐसे मैम डिली करने के लिए ना कॉन्सेप्ट्स के लिए तुम लोग मैट बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। मैंने मैट में सर्टेन पॉइंट्स मार्क कर रखे, आप अगर देखोगे तो जैसे कोई कोई फॉर्मूला के नीचे ना हल्का सा डेरिवेशन दिया हुआ है मैट का हर चैप्टर में, उसमें आपको बताया गया है कि वो कैसे डिराइव हो रहा है, कैसे आ रहा है। वो एक बार आप रीड करोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा, कॉन्सेप्ट तो पूरा क्लियर हो जाएगा। और अगर आप उसको बस 5-6 क्वेश्चंस में या उसका बुकलेट सॉल्व करके उसको प्रैक्टिस कर लोगे तो वो मगअप हो जाएगा, वो एकदम क्लियर हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और थ्योरी आपको, मैं तो थ्योरी के लिए जो मैंने किया था, मैंने नोट्स एक जगह खुद से लिखे थे, मैंने याद कर करके एक जगह खुद से लिखे थे, और मैं उसको जब भी पढ़ने बैठता था तो अराउंड मैं 1 घंटा तो थ्योरी पूरा पढ़ता था। तो उससे ना वो चीज़, मतलब डेली पढ़ने से वो चीज़ माइंड में बैठ जाती है। सो बेसिकली मैट रीडिंग इज एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट, क्लास नोट्स रीडिंग इज वेरी इम्पॉर्टेंट. दैट इज हाउ यू कैन डेवलप ऑन द कॉन्सेप्ट, विच इज वेरी ट्रू. नाउ वन वन स्टूडेंट इज आस्किंग दैट CM2 नाउ इज MCQ बेस्ड फॉर IA, सो शुड वी डू द प्रूफ्स और नॉट? सो दिस इज समथिंग आई थिंक आदित्य हैज ऑलरेडी एक्सप्लेन दैट डूइंग प्रूफ्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, नॉट ओनली फ्रॉम कि वो एग्जाम में आएगा, बट ऑल्सो फ्रॉम अंडरस्टैंडिंग एंड कॉन्सेप्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू, राइट मैम एक आदित्य? और बात है मैम, या जैसे मैंने जब किया था अटेम्प्ट अभी, तो उसमें हमारे 40% एमसीक्यू थे, तो उसमें ना मैम एमसीक्यू में कोई कोई एमसीक्यू 5 मार्क्स के भी थे और 6 मार्क्स के भी थे। तो उसमें वो लोग ने क्या किया ना, वो लोग ने ऑप्शन 4 दे दिए, बट आपको क्वेश्चन ने बोल दिया कि आपको ये डिराइव करना या प्रूव करना, तो आपको वो प्रूफ आना चाहिए वरना आप करेक्ट ऑप्शन टिक नहीं कर पाओगे। राइट. सो हाँ, तो बेसिकली प्रूफ आना चाहिए तभी कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे, राइट? ओके. अनदर थिंग, और कुछ विच यू कैन लाइक सजेस्ट स्टूडेंट्स राइट नाउ? IFOA में 10 डेज अप्रोक्सीमेटली एंड IA में वी कैन अप्रोक्सीमेटली से 2.5 मंथ्स. तो हाउ शुड वी गो अबाउट इट? IFOA के लिए मोस्टली IFOA के लिए मैं बोलूंगा कि अभी से तो पहले तो 5 पेपर चालू कर लो, मतलब टारगेट रखो कि डेली, मतलब 2 5 पेपर्स तो कर रहे हो आप, एक पेपर ए का एक पेपर बी का, वो तो टारगेट होना चाहिए। और दूसरा मैं बोलूंगा कि आप नोट्स डेली पढ़ो अपने, ठीक है, क्योंकि उससे ना आपको खुद के नोट्स पढ़ने से ज्यादा क्लैरिटी आता है, तो वो चीज करते रहो। और साथ ही साथ जो आपका वीक पॉइंट है, जैसे कोई मेरा जैसे वीक पॉइंट क्रेडिटर्स था, तो मैं क्रेडिटर्स ना लास्ट के 10 to 15 डेज में मैंने क्रेडिटर्स का बुकलेट अराउंड 5 टाइम सॉल्व किया था, क्योंकि मेरे को बहुत ज्यादा डर लगा हुआ था क्रेडिटर्स पे। तो आज जो आपका जो वीक पॉइंट है उसमें आप ज्यादा प्रैक्टिस करो कि सम ज्यादा सॉल्व करते हैं, बुकलेट सॉल्व कर लो तो वो उससे हो जाएगा। और पेपर बी का मैं बोलूंगा कि पेपर भी थोड़ा क्रूशियल है, क्योंकि पेपर बी के ना डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, कुछ उसमें वैसा कुछ ट्रिकी क्वेश्चन आता नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे जो आपने प्रैक्टिस किया होगा, मैम ने जो करवाया होगा वो सबसे ही आएंगे। तो उसमें अगर आप अच्छा स्कोर कर लेते तो बहुत बेनिफिशियल होगा। उसके लिए आप अपना 5 पेपर सॉल्व करो, मैम के ये मैट जो दिया है उससे जो क्वेश्चन सॉल्व किया है वो 1 2 बार और सॉल्व कर लो, बस दैट्स इट, और ऐसा कुछ जरूरत नहीं लगेगा। सो करेक्ट. सो बेसिकली सॉल्विंग ऑल द असाइनमेंट्स एंड पास पेपर्स इज लाइक मोर देन इनफ. इफ यू डू इट लाइक 2 2 टाइम्स ऑल्सो इट्स मोर देन इनफ. सो यस,
Khushi, which models should we prepare beforehand for? So, Khushi, this is a very subjective thing and it depends on you. I don't feel a lot of things you can do because here Aditya had exam from IEA. So, I don't think he was able to do it. But yes, I think you can have your black schools. Apart from that, I don't feel, and maybe run off. But otherwise, I don't think each question is very different. तो उतना फर्क पड़ेगा नहीं, थोड़ा बहुत ही पड़ता है, माइन्यूट. तो आपको ऐसे मन में लगता है कि फर्क पड़ रहा है, बट दे मेक देयर क्वेश्चन पेपर इन सच अ वे कि वो उस टाइम पे ही 3 आवर्स 20 मिनट्स में 15 मिनट्स में खत्म हो. सो नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, बट येस, इट डिपेंड्स ऑन यू, वट एवर फील्स सुटेबल टू यू. Aditya, can you also tell like few other points, which key points towards the end, like last 2 days of exam, like suppose the last 3 days of exam, because we get lot of, like we get a lot nervous because CM2 is considered to be a little difficult. तो हम थोड़ा, एंड इन जनरल भी कोई भी पेपर होता है, हम थोड़ा नर्वस हो ही जाते हैं. तो लास्ट 2 to 3 days में वो नर्वसनेस को कैसे हम लोग कर्ब करें एंड क्या फोकस करें ताकि वो लास्ट 2 to 3 days हम उतना नर्वस नहीं फील करें, एंड एट द सेम टाइम उस लास्ट 2 to 3 days में आप ज्यादा पेपर्स भी नहीं पूरा पूरा प्रैक्टिस कर सकते, तो क्या करना चाहिए? मतलब लास्ट 2 3 डेज में पहली बात तो देखो कुछ नया मत पढ़ना, बिल्कुल भी मत पढ़ना, उससे पैनिक कर जाओगे और जो पढ़ा हुआ वो भी भूल जाओगे। लास्ट 2 3 डेज में ना तो तुम्हारा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है कि ये चीज तुमको पता है कि आई एम वेरी कॉन्फिडेंट अबाउट इट, उसको थोड़ा बहुत ब्रशअप कर लो, क्योंकि उससे करो वो चीज करोगे और वो चीज सॉल्व होगी ना तो तुम्हारा कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, और कॉन्फिडेंस अगर हाई रहेगा ना तो एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगा, क्योंकि खुद पे भरोसा रहेगा तो अच्छा रहेगा, ठीक है। और दूसरा बात, तुम लोग लास्ट के 2 2 डेज है ना, पेपर सॉल्विंग से ज्यादा फोकस तुम लोग मतलब थोड़ा बहुत बुकलेट सॉल्विंग कर सकते हो, कि जैसे क्या मैं क्या करता था ना, मेरे को जिसमें डाउट होता था या जो चीज मेरे से पहली बार सॉल्व नहीं होती थी मैं उसे मार्क करके रख लेता था कि ये चीज को 2 से 3 बार सॉल्व करना है। तो लास्ट 2 2 डेज में आप वो चीज कर लो कि ये एक बार में सॉल्व नहीं हुआ था तो इसको फिर से कर लेता, वैसे करना। एंड एक्सट्रीमली मैं मना करूंगा कि प्लीज कुछ नया मत पढ़ना लास्ट के 2 डेज है, तो बिल्कुल मत पढ़ना। राइट. सो लास्ट 2 to 3 days ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना एंड ट्राई टू कीप इट वेरी सिंपल, मे बी गो थ्रू द नोट्स एंड एवरीथिंग. हाउ टू टैकल क्वेश्चंस ऑफ डेरिवेटिव्स एंड ब्लैक स्कोल्स दैट आर कम्प्लीटली आउट ऑफ बॉक्स. तो इसने एक एग्जाम्पल भी दिया है यश कोधानी ने. तो कोई एक क्वेश्चन आ जाए जिससे आदित्य, जिससे एकदम मतलब हमें कॉन्सेप्ट पता है, हमने बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए, बट वो बहुत ही डिफिकल्ट है, तो उसको कैसे अप्रोच करेंगे? अप्रोच तो देखो मतलब कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो तुमको स्टार्टिंग से, जैसे मेरे टाइम पे भी हुआ था, एक क्वेश्चन ब्राउनियन मोशन का था वो एकदम आउट ऑफ बॉक्स था, ठीक है। एंड जो ऐसा क्वेश्चन आता है वो होता है एक क्वेश्चन तो अराउंड तुम सोच लो कि मतलब 5 to 10 मार्क्स का आएगा तो एकदम आउट ऑफ द बॉक्स रहता है। तो उसमें क्या है ना, उसमें जनरली जो होता है मतलब चेकर्स जो है एग्जामिनर वो तुमको ना स्टेप मार्किंग देते हैं, उसमें ना स्टेप्स मत मिस करना, बिल्कुल भी स्टेप मत मिस करना। अगर उसमें अगर 2 + 2 भी लिखा हुआ है ना तो उसको नीचे लिखना कि 2 + 2 = 4, एक स्टेप उसका भी बनाना, क्योंकि उधर ना तुमको स्टेप मार्किंग मिलेगा। उसमें तुम फॉर्मूला लिखो, जैसे ब्लैक स्कोल्स का तुम बता रहे हो तो ब्लैक स्कोल्स में तुम्हारा जो भी प्राइस निकालने को बोला है उसका फॉर्मूला लिखना, फिर उसके बाद जैसा जैसा इनपुट दिया उसको रखो, एंड क्वेश्चन 1 से 2 बार पढ़ना, तुमको थोड़ा बहुत इंसाइट मिलेगा कि क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं। डिफिकल्ट क्वेश्चन आते हैं, कोई कोई बहुत ज्यादा ट्रिकी क्वेश्चन होता है IAI में तो, एंड उसमें क्या है ना तुम पूरा सॉल्व करने का उम्मीद बहुत कम हो जाता है उस पॉइंट पे, बट तुम लोग का अप्रोच देखना, स्टार्ट अप्रोच कॉन्फिडेंटली करना, एंड क्वेश्चन 1 2 बार पढ़ोगे तो तुमको मिलेगा कि क्या पूछ रहा है। राइट. सो वेरी राइटली आंसर्ड कि ना पूरा क्वेश्चन हो सकता है आप नहीं अटेम्प्ट कर पाओ. फॉर एग्जाम्पल, इफ इट्स ऑफ 15 मार्क्स, हो सकता है कि हम पूरा 15 मार्क्स मे बी कंसिस्ट ऑफ 4 पार्ट्स या 3 पार्ट्स, तो पूरा हम नहीं कर पाए, बट एटलीस्ट वी कैन अप्रोच इट ऑन द बेसिस ऑफ द कॉन्सेप्ट दैट वी नो. क्वेश्चन रीड करके हम कहीं एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट से उसको रिलेट कर पाए एंड अप्रोच कर पाए एंड कॉन्फिडेंटली अप्रोच करें ताकि हम लोग एटलीस्ट सम पार्ट्स ऑफ इट सॉल्व करें. इफ नॉट 15 on 15 वी आर गेटिंग, मे बी वी आर गेटिंग एटलीस्ट 7 मार्क्स इन दैट क्वेश्चन, तो इट हेल्प्स अ लॉट. राइट, पासिंग मार्क्स हमेशा याद रखना, इट्स नॉट 100, इट इज 60. यू नीड टू, एंड फॉर आई फॉर आई एट 50, तो यू नीड टू कॉन्सेंट्रेट कि आपको पास करना है रादर देन फोकसिंग ऑन परफेक्शन. राइट, तो येस, दिस इज वन गुड
good thing that you mentioned. Aditya, do you want to like have any concluding notes over here for all the students? Because honestly, when I gave my CT8 that time, which is now CM2, from IIFY both, I gave from both. The difference I feel between at that time, abhi thoda difference kam ho gaya hai, because IIFY has also become a little easier if you see the past papers, like if you see questions of 2015, 2017, 2018, the questions were extremely out of the box. And I guess there was a paper of 2017, jahan pe I think bahut hi ek bhi IIFY se ek bhi student ne clear nahi kiya tha exam. ऐसा आया हुआ है CT8 में जहाँ पे उन्होंने एक जन को या एक भी जन को नहीं निकाला था, एक टर्म था वैसा. सो नाउ द डिफरेंस हैज रियली गॉन डाउन. IIFY के पेपर्स भी डिफिकल्ट हो गए ना, ये थोड़ा इजी हो गया. बट व्हाट आई फील इज कि सबसे इम्पोर्टेंट होता है एक्स असाइनमेंट सॉल्व करना, बिकॉज एक्स असाइनमेंट सॉल्व करने से ना आपके कॉन्सेप्ट्स काफी स्ट्रांग हो जाते हैं. And another thing which I felt and which Aditya has also said, which is actually very true. And अब मुझे समझ आ रहा है कि rank लाना लाने का जो mentality होता है student में वो यहीं से आता है. Mat reading. तो mat reading is extremely IIFY students, you have 2 months. You can easily read mat a lot many times. Even when I gave my CT8 exam, I read mat a lot of time. The only mistake which I did was I did not do the X assignments. And trust me, X assignments से 2 questions आ गए थे मेरे exam में. So Aditya, कुछ और एक additional चीज जो तुम्हें लगता है कि ना बहुत students नहीं करते होंगे, मे बी तुमने किया है, एक दो students ने और किया होगा, वो कुछ एडिशनल टिप दे दो ताकि ना यहाँ पे जितने स्टूडेंट्स हैं एटलीस्ट वी कैन क्लियर आवर CM2 इन फर्स्ट अटेम्प्ट. बेसिकली मैम, जो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट मिस करते हैं वो रिवीजन वाला पार्ट रहता है. देखो, रिवीजन ऐसा नहीं है कि खाली लास्ट मंथ होगा, है ना. देखो, रिवीजन का क्या है ना, तुम लोग कॉन्फिडेंटली रिवाइज करो कि हाँ, पहले स्टार्ट करो जो तुमको आता है. स्टार्टिंग में अगर उससे स्टार्ट कर लो कि जो तुम्हारा वीक पॉइंट है, तो तुम आगे बढ़ते बढ़ते ना तुम्हारा सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा. ठीक है, तो स्टार्ट करो जो तुमको आता है उससे. रिविजन तुम स्टार्ट करो अपने नोट्स पढ़ के, पहली बार नोट्स पढ़ो. फिर उसके बाद जैसे IIFY वालों के लिए मैं स्पेशली बोल रहा हूँ कि पहले नोट्स पढ़ो. नोट्स पढ़ने के बाद सबसे पहले ना, अगर मैथ सॉल्व नहीं किया है तो ट्राई करो, जो जो चैप्टर का तुम लोग को थोड़ा सा डर है उसका ना बैक क्वेश्चन करो मैथ का. बस बैक क्वेश्चन करना, उससे ना तुम लोग को थोड़ा बहुत मतलब एक न्यू थिंकिंग जैसा मिलेगा. क्योंकि मैथ में जैसे सॉल्व किया हुआ है ना, वो थोड़ा अलग है, तो उससे ना थोड़ा बहुत कंसेप्ट क्लियर होगा. ठीक है, और उसके बाद ना बस पास्ट पेपर्स करना. पास्ट पेपर गलती से ही मत छोड़ना. पास्ट पेपर से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, मतलब तो सर लोग मतलब तीन क्वेश्चन तो तुमको डायरेक्ट मिल सकता है पास्ट पेपर से. मेरे IIFY में भी तुम मैंने मेरा 40 मार्क्स का जो NCQ था उसमें से 30 मार्क्स पास्ट पेपर का था, मतलब एज इट इज छपा हुआ था. और IIFY के मैं बोलूंगा कि IIFY के लिए तुम लोग के लिए मतलब पास्ट पेपर इज एवरीथिंग. ठीक है, और मैट पढ़ना है, मैट पढ़ो और पास्ट पेपर करो. ये दो चीज करोगे ना, मतलब बहुत अच्छा स्कोर होगा. करेक्ट. सो आई थिंक Aditya has covered a lot many points. And anything else, Aditya, you want to add? और बस एक बात और है कि देखो, एक्सेल मेरे को भी मतलब पेपर भी उतना पसंद है नहीं. मैं मतलब मैम से ही पूछो कि मेरे को हार्डली मैम ने क्लास में देखा होगा, बट ये चीज मैं अभी भी रिग्रेट करता हूँ. पेपर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है CM2 के लिए तो एक्सट्रीमली. क्योंकि जो स्कोर आप एक्सेल में करोगे वो आपका परसेंटेज बढ़ाएगा. और एक्सेल बहुत ईजी है, आप पेपर जो दे दोगे ना उसके बाद रिग्रेट करोगे कि मैंने पेपर ए में इतना टाइम दिया, इतना डिवोट किया. पेपर बी में अगर थोड़ा और देते था तो बहुत अच्छा स्कोर होता, क्योंकि पेपर बी कंपैरेटिवली बहुत इजी आता है पेपर ए से, क्योंकि उसमें एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन रहेंगे, एकदम डायरेक्ट. तुमको तुमको रन ऑफ का 20 से 30 मार्क्स का क्वेश्चन मिल जाएगा. उसमें बोल देगा तुमको कि कोई भी एक फैक्टर से बस आप फ्यूचर का वो टेबल पूरा कंप्लीट कर दो. ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं एकदम डायरेक्ट. फिर उसके बाद तुमको क्रेडिट से कोई भी एक मॉडल का बोल देगा, जैसे अगर ये तुम मिस कर रहे हो तो मतलब तुमने
प्रिपरेशन में कुछ गलती थी, पेपर गलत नहीं आया। सो यूजुअली क्या होता है कि जब हम अंडर प्रिपेयर्ड होते हैं तो हम इजी क्वेश्चंस में भी थोड़ा डर जाते हैं, एंड नर्वसनेस की वजह से भी होता है. बट आई थिंक दिस इज अ वेरी कॉमन थिंग आई हैव हर्ड फ्रॉम ऑलमोस्ट अलॉट मेनी स्टूडेंट्स की ना, पेपर बी में थोड़ा और टाइम दे देते तो और बेटर रिजल्ट होता. तो दिस इज समथिंग विच इज वेरी वेरी ट्रू फॉर श्योर. आई थिंक पास पेपर्स एक दो दो बार बना लो एंड सारे असाइनमेंट्स, आई थिंक इट्स इनफ. उससे ज्यादा कुछ आपको करना ही नहीं पड़ेगा. ओके, सो आदित्य थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन, एंड होपफुली आप यू स्कोर ऑल इंडिया रैंक 1 इन योर नेक्स्ट पेपर. सो वी विल बी मीटिंग सून आफ्टर द नवंबर टर्म. ऑल द बेस्ट फॉर योर नेक्स्ट एग्जामिनेशन एंड होप टू सी यू क्वालिफाइड एक्चुअली एज सून एज पॉसिबल. थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग इन. वी विल हैव मोर सच सेशंस. बाय बाय. थैंक यू।